दोस्तों ये है कैंगेट कंपनी का वायरलेस माइक और ये कितना छोटा सा है ये आप देख सकते हो। और ये है माइक का ट्रांसमीटर। सिंपल सा प्रोसीजर भैया, कुछ भी सोचने की ज़रूरत नहीं है। इसमें ऑटो पेयरिंग होता है, कोई ब्लूटूथ वगैरह की भी ज़रूरत इसमें नहीं पड़ती है। और ये देखिए, ये है इसका रिसीवर जिसको सिंपली फ़ोन में प्लग करना होता है और जो ऑडियो है वो रिसीव होनी स्टार्ट हो जाती है। ये देखिए, ये है एडिशनल इनाम कह सकता हूँ मैं। यहाँ पे आप इसको पेयर कर सकते हो डेस्कटॉप के साथ भी, या फिर भैया आईफोन वगैरह ना, तो भी उसमें भी ये बड़े अच्छे से काम कर लेता है। और सबसे बड़ी चीज़ जो है ना, जो आपको शायद दूसरी माइक की जो कंपनीज है वो ऑफर नहीं करती, यहाँ पे आपको USB टाइप 2 भी मिल जाता है। यानी अगर आपके पास पुराना एंड्रॉयड फ़ोन है ना, उसके साथ भी आप इस माइक को बड़े आराम से आप पेयर कर पाओगे और यूज़ कर पाओगे। चलिए सबसे पहले देख लेते हैं अनबॉक्सिंग और फिर आगे बढ़ते हैं। ऐसी कुछ पैकेजिंग में आपके पास ये डिलीवर होता है अमेज़ोन से। डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक डाल दिया है, अगर आप परचेज़ करना चाहो वहाँ से परचेज़ कर सकते हैं। बस इस वीडियो को पूरा देख लेना, उसके बाद इसको परचेज़ करने की सोचना। ऐसे कुछ बॉक्स की पैकेजिंग है। इनिशियली भैया मेड इन चाइना प्रोडक्ट है तो ज़्यादा सोचने की जरूरत नहीं है। यहाँ पे साफ साफ लिखा हो फॉर आईफोन और फॉर टाइप C। और यहाँ पे कुछ चीज़ें लिखी हुई है वो मैं आपको बता देता हूँ पढ़ के, कि सिंपल प्लग एंड प्ले है। कुछ भी काम इसमें एडिशनल आपको मेहनत नहीं करनी पड़ती। और यहाँ पे भैया 2 मीटर्स ऑफ एक्सेसिबल रिसेप्शन लिखी हुई है, लेकिन 2 मीटर नहीं है भैया, मोटा मोटा मैं आपको बता दूँ 20 मीटर तक भी बड़े आराम से ऑडियो जो है रिसीव की जा सकती है। और यहाँ पे हाईली सेंसिटिव भी लिखा हुआ है। और यहाँ पे भैया वायरली कंपेटेबल, क्योंकि भैया डेस्कटॉप के साथ, फ़ोन के साथ, आईफोन के साथ, एंड्रॉयड फ़ोन के साथ, या इवन टाइप भी या पुराने फ़ोन के साथ भी इसको पेयर किया जा सकता है। तो भैया वायरली कंपेटेबल तो हो ही गया। तो बहुत ही शानदार चीज़ लग रही है। और अगर इस साइड देखें कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है, और यहाँ पे कुछ लिखा हुआ है जिस पर लिखा हुआ है कि भाई आप यूट्यूब पे वीडियो बनाते हो, लाइव करते हो, तो भी काम की चीज़ है ये आपके। और या फिर आप कोई और इंटरव्यू वगैरह करना चाहो, या फिर व्लॉग या शॉर्ट वीडियो वो रिकॉर्ड करते हो, तो भी आपके काम की ये चीज़ हो सकती है। चलिए जी, ये वाला जो पन्नी है इसके हटा देते हैं और फिर मैं आपको दिखाता हूँ कि क्या कुछ खास इस बॉक्स में आपको मिलता है। यहाँ पे जैसे बॉक्स आप ओपन करोगे, यहाँ पे 2 छोटे छोटे कार्ड मिलते हैं आपको। कार्ड बेसिकली ये बोलते हैं कि एक थैंक यू कार्ड है, जहाँ पे आपको ये भी मेंशन किया गया है कि अगर आप इस प्रोडक्ट का रिव्यू लिखते हैं तो एडिशनल आपको 100% का 100 रुपीज़ तक का कैशबैक, और साथ में एक एडिशनल जो है 3 महीने की वारंटी भी आपको, एक्सटेंडेड वारंटी जो है मिल जाती है। और थैंक यू नोट है एक यहाँ पे। चलिए जी, और साथ में जो कंपनी ने अपने कॉन्टैक्ट जो एड्रेसेस हैं वो दे रखे हैं कि आप ईमेल पे या फेसबुक के थ्रू या इंस्टाग्राम के थ्रू कंपनी से कनेक्ट कर सकते हो अगर आपको कुछ इशू फेस होता है तो। और ये भैया जो माइक है इस तरीके की पैकेजिंग में यहाँ पे आपको मिलता है। और ये जो यूनिट आप देख रहे हैं ये है इसकी ट्रांसमीटर यूनिट, जिसको मैं मेन यूनिट भी बोल सकता हूँ। क्लिप के साथ आता है, कॉलर के साथ क्लिप करना चाहे, टी-शर्ट के साथ क्लिप करना पाओ, बड़ी ही सॉलिड सी क्लिप लग रही है। तो ऐसा भी नहीं है कि भैया का जो बोया का पुराना माइक था उसकी क्लिप जो है काफ़ी सॉफ्ट थी और बहुत जल्दी टूट भी जाती है। और ये यहाँ पे ऐसा नहीं लग रहा कि इतना जल्दी कुछ ये टूटने वाला, सॉलिड प्रोडक्ट लग रहा है। ये ट्रांसमीटर और इसके साथ में 3 अडेप्टर आपको मिल जाते हैं। ये डेस्कटॉप के साथ पेयर करने के लिए इसको सिंपली आपको क्या करना होगा, इस टाइप C to USB कन्वर्ट करना होगा और आपके जो है प्लग एंड प्ले हो जाएगा। सेम आप अगर डेस्कटॉप में कोई कॉल पे, कॉल तो नहीं कह सकता मैं, अगर कोई ऑडियो वगैरह रिकॉर्ड करना चाहो डेस्कटॉप से या फ़ोन से, तो सब आप काम इससे कर पाएंगे। तो ये है भैया टोटल पैकेज, और इस पैकेज में हमें क्या क्या मिलता है वो मैं आपको दिखा रहा हूँ यहाँ पे। तो ये तो चीज़ें हैं ही हैं। एडिशनली कंपनी ने क्या बोला कि भैया आप टाइप C अडेप्टर तो मिल रहा है, तो टाइप C तो फ़ोन होगा ही होगा और चार्जर भी होगा उसका, लेकिन फिर भी हम आपको केबल भी देंगे कि भैया जिससे आप इस माइक को चार्ज कर सको। अब बात आई चार्जिंग की, तो मैं आपको बताता हूँ दोस्तों, मैंने इस माइक को लगभग 5 से 7 घंटे तक यूज़ किया है, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं आई और चार्ज भी नहीं करना पड़ा। तो क्योंकि जनरली जो वीडियो बनाते हैं ना, तो ऐसा नहीं होता कि लगातार 5 से 7 घंटे आप वीडियो बना रहे हो। नॉर्मली 15-20 मिनट की क्लिप होती है, 5 मिनट की क्लिप होती है, तब काम आता है। तो मतलब 2 दिन तक भी कोई आपको दिक्कत नहीं होने वाली, डिपेंड करता है आपके यूजेज पे। तो ये जो है यूनिट जो है, यहाँ पे ये कोई बटन नहीं है, बस ये थोड़ा सा उठा हुआ है। यहाँ पे चार्जिंग पोर्ट है, अगर आप इसको चार्ज करना चाहो टाइप C केबल से चार्ज कर सकते हैं। नॉर्मल अपने फ़ोन के अडेप्टर से, मैंने इसको OnePlus के मेरे चार्जर से चार्ज किया, कोई दिक्कत नहीं हुई। और क्लिप के बाद ये जो माइक है ऊपर जो विंडशील्ड दिया हुआ है, इसको हटाएंगे तो माइक यूनिट कुछ इस तरीके की दिखती है, यहाँ पे देख सकते हैं। तो विंड नॉइज़ को थोड़ा सा कम करने के लिए यहाँ पे ये विंडशील्ड जो है काफ़ी काम की हो सकती है। और इसका जो असर है वो भी मैं आपको वीडियो के एंड में ज़रूर दिखाऊंगा, जब मैं एक फुटेज जो है रियल वर्ल्ड, एक फुटेज जो है रियल टाइम फुटेज जो होगी वो मैं आपके लिए पोस्ट करूँगा। तो ये तीनों जो अडेप्टर हैं वो देख सकते हैं, ये आईफोन का अडेप्टर है भैया। अगर मोटा मोटा बात की जाए 150 से 200 रुपये में तो ये अडेप्टर आपको मिलते हैं, और ये क्वालिटी जो है काफ़ी अच्छी है, सॉलिड क्वालिटी के अडेप्टर हैं।
तो ये भी एक प्लस चीज़ है, जो कि सबसे अच्छी चीज़ मेरे को ये लगी कि एक आईफोन का अडाप्टर नहीं, साथ में इसके कम लैपटॉप या डेस्कटॉप के लिए, और प्लस जो है टाइप 2 वाले जो पुराने USB वाले फ़ोन होते थे ना, उनके भी अडाप्टर आपको इसके साथ में मिलते हैं, तो जो काफ़ी अच्छी चीज़ है। ये जो है रिसीवर यूनिट है जो फ़ोन में प्लग होती है, और यहाँ पे डिफ़ॉल्ट जो आपको टाइप C मिलती है, क्योंकि ये जो वायरलेस माइक है डिफ़ॉल्ट आप मतलब अपने टाइप C फ़ोन्स हैं उनके लिए यूज़ कर सकते हो, और मैं आपको उनको यूज़ करके भी दिखाऊंगा, और किस तरीके से पेयर करना है या कोई भी इश्यूज़ आ रहे हैं वो भी मैं आपको इस वीडियो में पूरी चीज़ें कवर करूँ। तो वीडियो को आपको एंड तक देखना है और आपके सारे डाउट जो हैं मुझे लगता है क्लियर हो जाएंगे। सबसे पहले देख लेते हैं, ये जो है माइक हमने ले लिया और यहाँ पर लिया है OnePlus 5T, जो कि मेरा टाइप C इनपुट के साथ आता है और एंड्रॉयड फ़ोन है। यहाँ पे मैंने इसको प्लग इन कर लिया है, और जो ट्रांसमीटर डिवाइस है इसको मैं ऑन करता हूँ। ये बटन जो है इसको सिंपली लॉन्ग प्रेस करना है, सिर्फ 2 सेकंड के लिए। जैसे ही प्रेस करते हैं यहाँ पे लाइट ब्लिंक करने लग जाती है, और लाइट ब्लिंक करने का मतलब ये कि ऑन हो गया, और यहाँ पे इवन एकदम ग्रीन हो गया, इसका मतलब ये पेयर हो चुका है। सोचने की भी ज़रूरत नहीं है, बट मैं आपको दिखा देता हूँ। अगर आपके फ़ोन के साथ ये लाइट जो है ग्रीन और रेड जलती है, जैसे अब देखो बाहर निकला हुआ तो रेड और ग्रीन लाइट जल रही है, इसका मतलब अभी ये पेयरिंग मोड में नहीं है, तो आपको 1 मिनट में क्लियर इंडिकेशन जो है मिल जाती है। अब जैसे ही मैं इसको प्लग इन करता हूँ, जो लाइट है एकदम अपने आप ग्रीन हो जाती है। और अगर आपके फ़ोन के साथ ऐसा ना हो तो क्या करना, उसका भी सोल्यूशन मैं आपको बताता हूँ। तो अगर आपके फ़ोन में आपने इसको प्लग इन किया और आपके साथ फ़ोन के साथ ये पेयर नहीं हो रहा, तो आपको क्या चेंज करना है, एक छोटा सा चेंज करना होता है, वो मैं आपको बता देता हूँ। दोस्तों, आपको फ़ोन की सेटिंग्स में जाना है, और फ़ोन की सेटिंग्स में जाके सर्च करना है OTG। जैसे ही आप OTG सर्च करेंगे आपको यहाँ पे OTG स्टोरेज का ऑप्शन मिलेगा। टाइप C वाले मोस्टली फ़ोन में आपको बड़े आराम से मिल जाएगा सर्च करने पर। यहाँ इसको ऑन रखना है, अगर ये ऑफ होगा तो फ़ोन आपका पेयर नहीं होगा, और जैसे ये ऑन होगा इमीडिएट ये पेयर हो जाता है। तो भैया ये एक चीज़ है थोड़ी सी जो नोटिस करने वाली है। अगर आपको पेयरिंग का इशू आ रहा है तो सोचने की जरूरत नहीं कि मेरा माइक ख़राब है, माइक ठीक है भैया, बस आपको ये OTG वाला फंक्शन को है थोड़ा सा चेंज करना, और कुछ नहीं। अब मैं आपको रिकॉर्डिंग करके भी दिखा देता हूँ। यहाँ के जो वॉइस के पिच के जो नोट्स हैं ना, ये आप देख सकते हैं कि माइक कितने अच्छे से काम कर रहा है। और दूसरा मैं आपको ये भी दिखाऊँ कि अगर इस माइक को बंद करके अगर आप रिकॉर्ड करते हैं ऑडियो, ये देखिए ये जो माइक है, मैं काम करता हूँ यहाँ से इसको बंद कर देता हूँ, बंद किया, और अब आप जो है पिच देख सकते हो कि कितनी कम आ रही है। तो भैया ये तो आपने देख लिया कितना बढ़िया से इसमें एंड्रॉयड फ़ोन के साथ काम कर रहा है, और बाकी वीडियो भी रिकॉर्ड करके दिखाएंगे आपको। मीनवाइल मैं ज़रा एक काम कर लेता हूँ, आपको इसको दिखा देता हूँ आईफोन के साथ भी कनेक्ट करके। तो ये इधर है। अब आईफोन की अगर बात की जाए तो भैया एक नया या लेटेस्ट आईफोन की बात नहीं कर रहे हम। यहाँ पे मैंने अडेप्टर को प्लग कर लिया है, यहाँ पे देखो, और जो आईफोन मैं लेने वाला हूँ ना वो दोस्तों ये है iPhone 7। मुझे नहीं लगता कि इससे ज़्यादा पुराना फ़ोन आपके पास आईफोन होगा कोई। और इसके साथ मैंने क्या कर दिया, प्लग कर दिया है, और रिकॉर्डिंग ऑन करूँ उससे पहले मैं माइक को ज़रा ऑन कर लेता हूँ। जैसे माइक ऑन करोगे इमीडिएट जो है पेयर हो जाता है। अब इसमें भी आईफोन में कोई झंझट नहीं होता है, कोई आपको OTG वगैरह की सेटिंग ऑन नहीं करनी, सिंपली प्लग एंड प्ले वाला काम जो होगा वो आईफोन के साथ होगा। एंड्रॉयड में हाँ एक OTG वाला ऑप्शन आपको देखना होगा। यहाँ पे पिच जो है ना साउंड की, वो आप देख सकते हो ऑडियो की कितनी हाई आ रही है। और अगर मैं माइक को बंद कर देता हूँ, एक काम करते हैं मैं दिखा भी देता हूँ आपको कि अब मैंने इस माइक को यहाँ से बंद कर दिया। अब आप देख सकते हो कि जो पिच है वो एकदम गायब ही हो गई है। तो मतलब डिस्टेंस से अगर ऑडियो रिकॉर्ड करेंगे तो भैया कुछ भी नहीं आने वाला, लेकिन माइक के साथ जो बड़ा ही क्लासिक जो है रिज़ल्ट आने वाला है। अब ये मेरी विंडो 10 है और डेस्कटॉप है, और इसके साथ भी मैं आपको इसको पेयर करके दिखा देता हूँ, जिससे कि आपको इस माइक की भैया क्रेडिबिलिटी पे कोई शक ही ना हो। अब इसको मैंने क्या कर देता हूँ, यहाँ पे मैं वॉइस को ऑन करता हूँ। बेसिकली ऑडियो रिकॉर्डिंग जो ऑन हो गई है, यहाँ पे आप देख सकते हो एकदम। मैं लाइव आपको एक एग्जांपल दिखाता हूँ। जैसे ही आप इसमें प्लग करते हो, यहाँ पे स्टोरेज का आएगा, और उसके बाद इमीडिएट स्क्रीन पे एक नोटिफिकेशन जब फर्स्ट टाइम पेयर करते हैं तो आ जाता है कि भैया आपका जो ऑडियो सोर्स है वो चेंज होगा। इसका मतलब कुछ तो ऑडियो सोर्स कनेक्ट हुआ है ना। तो अब एक काम कर देते हैं, माइक को ऑन कर देते हैं। ऑन करते आप देखोगे इमीडिएट जो है ये पेयर हो गया। अब पेयर करने के बाद आपने क्या करा, माइक को जैसे ही आप अपने मुंह के पास लेके जाएंगे ना, जो पिच है ना उसको आप फील करेंगे। और वो फील कैसे करेंगे वो भी मैं आपको ऑन स्क्रीन दिखाता हूँ। माइक मैंने ऑन कर दिया, रिकॉर्डिंग मैंने, ये लो स्टार्ट कर देता हूँ मैं फिर से। अब देखिए आप देख सकते हैं यहाँ पे जो सर्कल है वो कितने बड़े बड़े हो गए, मतलब पिच बेसिकली एकदम बढ़ गई है, क्योंकि जो ऑडियो सोर्स है माइक हो गया है, लैपटॉप से रिकॉर्ड नहीं हो रहा। और जो इसकी क्वालिटी है ना वो भी मैं आपको एक बार फील करवा देता हूँ। कैसे, एक बार आउटडोर चलते हैं और फिर इस फ़ोन से मेरे OnePlus 9 से रिकॉर्ड करते हैं इसका ऑडियो, फिर मैं सुनाता हूँ। पहले एक बार बिना माइक रिकॉर्ड करेंगे और फिर माइक के साथ रिकॉर्ड करेंगे। हाँ जी दोस्तों, डिस्टेंस जो है 5 से 6 फीट का डिस्टेंस है फ़ोन और मेरे बीच में। और ये जो माइक है इसको मैं टेस्ट करने के लिए छत पे लेके आया हूँ।
तो एक ये जो फुटेज रिकॉर्ड हो रही है ये तो बिना माइक के रिकॉर्ड हो रही है। देखते हैं, एक बार माइक को प्लग इन कर लेते हैं, फिर दिखाते हैं कि ऑडियो में क्या डिफरेंस है। वो आई थिंक आप ज़्यादा बेटर जज कर पाएंगे। चलिए माइक को प्लग इन कर लेते हैं। दोस्तों सेम एटमॉस्फेयर है, सेम डिस्टेंस है, और अभी जो फुटेज रिकॉर्ड हो रही है वो हो रही है इस छोटे से माइक से, और ट्रांसमीटर जो है वो मेरे पास है, और रिसीवर जो है फ़ोन में प्लग इन हो गया है। अगर आप इस माइक को कॉलर पे या फिर आप टी शर्ट पे अपनी कुछ इस तरीके से पिन कर लेते हैं, और फिर ऑडियो कैसी आ रही है वो शायद आपके सामने। अगर मैं लेफ्ट साइड, राइट साइड या किसी भी दूसरी साइड देख के अगर बात कर रहा हूँ तो ऑडियो की रिसेप्शन कैसी आ रही है वो आई थिंक आप ज़्यादा बेटर जज कर पाएंगे। तो आपको इसकी ऑडियो क्वालिटी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताना। उम्मीद है दोस्तों आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा होगा तो भैया चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, और अगर आप इस माइक को परचेज़ करना चाहते हैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, वहाँ से आप परचेज़ कर सकते हैं। थैंक यू दोस्तों वीडियो को देखने।